the first salary that you joined after IIT Guwahati? क्या कर रहे हो? अभी मैं third year में हूँ, just third year start हुआ है. And third year में placement, full time काम कर रहे हो? हाँ. Internship के लिए how did you reach out to people? Like how did you get this internship? इसके बारे में बता सकते हो? 10 to 15 hackathons में participate किया है and उसमें से मैं around मैं 7 to 8 जीता हूँ. Around ऐसे 4-5 lakhs के around मैंने total में जीत लिया. American based insurance company का event attend किया जिसमें वो LLMs के application के बारे में बता रहे थे. If someone wants to start learning ML AI, तो क्या step by step path type होना चाहिए according to you? How did you get your like job or internship? I'm running the startup. So would you like to be there as an ML intern, as an intern at the start? Hi Nishant. I'm Rhea, your friendly humanoid robot companion. I worked in HP Research Lab and then I joined Nvidia 4 years back. AI predictive model बनाया था जो future global crop needs predict करके बता रहा था. First year में? हाँ. अपनी JEE की rank वगैरह बता सकते हो? Around 7,000 थी मेरी advance. Advance में? Starting salary and how much X is your current salary if you want to share? Placements का भी क्या scene चल रहा है? Like अभी तू काफी colleges वगैरह में भी गया होगा recently. So how is it looking? So I'm very excited. Today we are going to the Nvidia wala AI Summit. We'll meet Jensen Wong. And college ke time mein summits wagera conferences wagera gaya nahi hu. So I'm excited to see kis type ke log wahan pe aate. Students aate nahi aate. Working professionals aate nahi aate. And kahan se aate hain. So we'll interact with a lot of people. We'll see. We'll ask them questions. And let's see how it goes. We are all set to go to the Nvidia Summit today. अब सब कुछ कर लिया हमने, रेडी हो गए हैं. इट्स 8:31, थोड़ा सा लेट है. 8:30 स्टार्ट होने वाला है मतलब एंट्री. वी विल गो नाउ एंड आई सी यू देयर. हेलो बाय. कोड एल्गोरिथम्स वी कॉल फंक्शंस एंड सो. Hi, can you please introduce yourself? Hi, my name is Pratham and I am currently working as an AI engineer in Bind. So, अभी कौन से like आप graduate हो चुके हैं, अभी college में हो, क्या कर रहे हो? अभी मैं third year में हूँ, just third year start हुआ है. And third year में placement, full time काम कर रहे हो? हाँ, like काफी active रहता था hackathons वगैरह में. आपकी videos देखी, coding उससे start off करी, धीरे धीरे अपना path बनता चला गया and थोड़ा skill up हो गया तो internship मिल गई मुझे and फिर वो मैं कुछ time पहले full time में convert हो गया. Got it. So internship के लिए how did you reach out to people? Like how did you get this internship? इसके बारे में बता सकते हो? LinkedIn पे काफ़ी एक्टिव रहो, LinkedIn पे देखते रहो क्या जॉब पोस्टिंग्स आ रही हैं. LinkedIn प्रीमियम इज़ एन अमेजिंग थिंग. बहुत सारी फ्री लाइक प्रोग्राम्स होते हैं जिनसे आपको फ्री में LinkedIn प्रीमियम मिल जाएगा. उससे देन जिन्होंने वो जॉब पोस्ट करी है उन्हें आप डायरेक्टली DM भी कर लो. तो इसके थ्रू मुझे Bind की इंटर्नशिप भी मिली थी, मैंने फाउंडर को रीच आउट कर लिया था. अरे काफ़ी अमेजिंग. सो व्हाट आर यू वर्किंग ऑन राइट नाउ? So currently I'm working on this fintech tool for financial analysts. Financial analysts जो बड़ी बड़ी कंपनी की annual reports वगैरह पढ़ती हैं उनमें जो भी उनको काम होता है वो सारा सिंप्लीफाई करता हूँ मैं LLMs के थ्रू. काफ़ी अमेजिंग. सो लास्ट क्वेश्चन टू यू, हाउ मेनी हैकाथॉन्स हैव यू पार्टिसिपेटेड इन एंड उसमें से कितना जीते हो? मैंने अराउंड 10 to 15 हैकाथॉन्स में पार्टिसिपेट किया है एंड उसमें से अराउंड मैं 7 to 8 जीता हूँ. एंड यू मस्ट हैव अर्न्ड समथिंग आउट ऑफ दोस हैकाथॉन्स. डू यू रिमेंबर एनीथिंग? कितना प्राइज मनी टाइप्स तुमने जीता होगा टोटल? हाँ, लाइक काफ़ी अलग अलग लेवल्स के हैकाथॉन्स थी. कुछ में प्राइज मनी बहुत ज़्यादा था, कुछ में कम था. अराउंड ऐसे 4-5 lakhs के अराउंड मैंने टोटल में जीत लिया होगा. काफ़ी सही है, कॉलेज में तो बहुत बढ़िया. एंड लाइक इफ यू आर फाइन विद शेयरिंग, व्हाट वाज योर टोटल पैकेज व्हेन यू आर जॉइनिंग Bind as a software engineer, AI engineer? तो व्हेन आई जॉइंड Bind एज एन AI engineer द टोटल पैकेज वाज 7.2 LPA. ग्रेट, चलो नाइस टॉकिंग टू यार. All the best. Hello, so guys, can you please introduce yourself? Hi, I'm Shreyansh Agrawal from NST Delhi. I'm Aditya Sinha from NST Pune. What is the most exciting thing that happened today or you are excited about? Firstly, I listened to Johnson Ewing, the CEO of Nvidia. Secondly, it was pleasure to hear about Mukesh Ambani and that sweet banter between the CEO and Mukesh Ambani. It was very cool. And thirdly, special guest Akshay Kumar. His aura is something else. So have you met anyone amazing today in the event when you were like standing in the line mein khade hue the jab event ke liye aaye? Kisi amazing person se mile ya kisi se interact kiya ab tak? Yes, there was an IIT Madras professor. He was dealing with some sort of model building through 3D printing. Okay. Which was fascinating about. I met people from Hexadata. Hexadata is a company like providing servers and supercomputers for processing. It was amazing meeting the people और उनका tech stack जान के बहुत अच्छा लगा.
ग्रेट ग्रेट. सो अभी कॉलेज में हो, तुम फर्स्ट ईयर में हो, राइट? यस. सो अभी क्या क्या पढ़ लिया है, क्या क्या कर लिया है? बेसिकली इन आर एन एस टी करिकुलम वी हैव एस एन डब्ल्यू विच स्टैंड फॉर सिस्टम एंड वेब एसेंशियल. सो बेसिकली जो भी आज एनवीडिया के सी ई ओ बता रहे थे, वी आर एबल टू कनेक्ट विद दैट बिकॉज वी ऑलरेडी स्टडीड इट इन डेप्थ. Nice. And what about you? कुछ AI related कुछ projects वगैरह बनाए अब तक? AI related काम थोड़ा बहुत तो किया है, और बाकी जेंसन को सुन के बहुत अच्छा लगा, उन्होंने और insights provide किए regarding AI. थोड़ा बहुत तो हम लोग अपनी तरफ से काम कर ही रहे हैं, और बाकी समझ में आया कि अब किस direction में और लेके जाना है हमारे इंडिया के लिए. So hi, can you please introduce yourself? Yeah, my name is Sanadhar and I'm currently working as an ML engineer at Rubik's AI. Got it. If someone wants to start learning ML AI, तो क्या step by step path type होना चाहिए according to you? I would say first off, start with hackathons. My start was with hackathons. I did not like first hackathon. I sat there and learned HTML, CSS, JavaScript to make a basic website. So start with hackathons, you meet people. So I got to know a little bit of Python. Then I started watching YouTube videos, your videos, got through courses to YouTube videos, those intense nights. That's how the ML journey begins. Got it. But is there a step-by-step path sort of ki pehle ye cheez karni padegi, phir you can learn. For example, you can start with Python maybe, right? Python ke baad you'll have to learn basic ML. Basic ML ke baad you will have to do like go on something else. So is there a path which you followed? Yeah, definitely there's a path. It is a little learning curve, I would say. Start with basic ML, and during the ML part you'll get to know a little bit of mathematics also to understand. And then you go to neural networks. With the neural networks you understand like how this ChatGPT thing works out, transformers and everything. That is how the pathway goes. You get to AI once you have to cross the ML path. Got it. And how did you get your like job or internship? So it's a little interesting story. I participated in a hackathon that I won, and one of the judges actually he was talking to me and he said that I'm running the startup. So would you like to be there as an ML intern, as an intern at the start? So that's how I started as an intern and then converted. That's amazing. So this means tum bhi hackathons wagera mein jao, participate karo, and it'll definitely like have some result. How many hackathons have you participated in? To be very precise, I participated in 14. 14 hackathons. Yes. Amazing. I am Nishant. Can I know your name? Hi Nishant. I'm Rhea, your friendly humanoid robot companion. It's a pleasure to meet you. What brings you to the Nvidia AI Summit today? Hi, can you please introduce yourself? Hello, myself Pranav, and I'm a fresher at NST Delhi pursuing BTech in CS and AI. Got it. So kaisa raha abhi tak ka experience? Abhi tak ka experience fantastic tha, magical tha. मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली सीईओ से मिलने की, उसकी भी लंबी स्टोरी है. सिक्योरिटी गार्ड धक्का मार के हटा रहा था, फिर भी मैंने कॉल आउट किया कि जेंसन कैन यू प्लीज हैव अ पिक्चर विथ यू. सो ही कॉल्ड मी एंड आई गॉट अ पिक्चर. सो मैजिकल मोमेंट था. काफ़ी सही. तो कोई और तुमने अभी तक इवेंट्स वगैरह अटेंड करे आज? हाँ, मैंने बहुत सारे इवेंट्स अटेंड किए. मैंने एक अमेरिकन बेस्ड इंश्योरेंस कंपनी का इवेंट अटेंड किया जिसमें वो LLMs के एप्लीकेशन के बारे में बता रहे थे, और इससे मैं इतना रिलेट कर पा रहा हूँ क्योंकि हमारे NST में भी सेशंस होते रहते हैं जिसमें कंपनी के एक्सपर्ट, जैसे रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट फॉर स्टार्टअप आए थे, उनने हमको LLMs के बारे में इनसाइट्स दिए थे, तो वो चीज़ें मैं लिंक कर पा रहा था. यहाँ पे भी मेरे को सेम चीज़ पता चली, तो रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन. काफ़ी सही. सो तुमने अभी तक कोई प्रोजेक्ट वगैरह पर काम किया है कॉलेज में? हाँ, अभी तो मैं फर्स्ट सेमेस्टर में ही हूँ, तो मैंने स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन में पार्ट लिया था, उसमें वी गॉट सिलेक्टेड. तो उसमें भी मेरा मॉडल यही था कि फार्मर टू कंज्यूमर डायरेक्ट कनेक्ट करना है, और उसमें हमने एक AI प्रिडिक्टिव मॉडल बनाया था जो फ्यूचर ग्लोबल क्रॉप नीड्स प्रिडिक्ट करके बता रहा था फर्स्ट ईयर में. हाँ, बेस्ड ऑन सॉइल डेटा और वेदर डेटा, उसके बेसिस पे. तुमने अभी AI रिलेटेड कुछ पढ़ा भी है या फिर किस तरीके से प्रोजेक्ट वगैरह बनाया? हमने ज़्यादा डेप्थ में नहीं पढ़ा था, हमने बेसिकली APIs इंपोर्ट करके ट्रेन कर दिया था. गॉट इट. बट वो भी काफ़ी सही है फर्स्ट ईयर के हिसाब से. चलो, नाइस टॉकिंग टू यू. सो हाय, कैन यू प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ? आई एम अमित एंड आई वर्क एज अ सीनियर सेल्समैन ऑफ मैनेजर फॉर NVIDIA एंड आई लुक आफ्टर इंडस्ट्रीज. Got it. So, what was your career path trajectory? Which company did you join first? Where have you graduated from? 2010, I graduated from IIT Guwahati, and then after that, I worked in HP Research Lab, and then I joined NVIDIA 4 years back. You joined NVIDIA 4 years back. Got it. So, which role exactly are you working on right now? Like which part? Yeah, right now I lead a team of solution architects and who manage different verticals. For example, one of my team member manages automobile, one of my team member manages retail. So we work with the companies like global resource centers, and we help them to adopt NVIDIA solution.
Got it. So if someone wants to like join Nvidia or join as a manager in solutions architect wala side, what should be the career path trajectory for that person? Typically for this kind of role, we need somebody who can technically very, very sound. And the second thing, technically has to be very, very sound. At the same time, very, very good communication. At the same time, the biggest thing, empathy for the customers, right? Because ultimately you're solving their problem, you're helping them build something. And that's the third most criteria that we care about. The first salary that you joined after IIT Guwahati? It was decent, yeah. It was good. Okay, nice talking to you. Thank you. Have a nice day. Hi, can you please introduce yourself? So, hello, my name is Uzair Ahmed Shah and I'm from NST, Pune. So, how's your experience at this Nvidia Summit today? Achha tha. I mean, college start kiye hue sirf 2 mahine hue and we are at Nvidia Summit, it's a big thing. So, yahan pe cheeze discuss ho rahi hain, AI related, LLMs related, kuch usme samajh aa raha hai? Completely to nahi samajh aa raha, haan, lekin haan, matlab thoda bahut samajh mein aa raha hai, achha lag raha hai yahan par. Sabse interesting kaun sa part tha, matlab koi ek incident ya kuch aisa yaad aa raha ho to abhi? सबसे इंटरेस्टिंग था मैकेनिका की मैकेनिका करके एक वर्कशॉप थी वहाँ पर हम रोबोट हाँ रियल लाइफ रोबोट हाँ तो वहाँ पर वो लोग कुछ तो रोवर्स के बारे में बना रहे थे तो वो उसके बारे में जानना इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग ग्रेट चलो नाइस टॉकिंग टू यू ऑल द बेस्ट हाय कैन यू प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ या श्योर सो दिस इज जय शाह आई एम 2021 कंप्यूटर इंजीनियरिंग ग्रेजुएट आई डन माय बीटेक फ्रॉम गुजरात एंड देन आई जॉइंड विप्रो as a data engineer. So there I was working with a company called Charleswap. Like Charleswap was my client. Which company are you currently working in? So currently I am working for Equifax. So Equifax is a credit bureau. Okay. And when did you like switch from Wipro to Equifax or there was any other switch in between? So I have done only one switch. I worked at Wipro for 2.4 years and this February only I joined Equifax. Great. So, how difficult was it to switch from a service-based company and it's a product-based company if I'm not wrong, right? So, how difficult was it? So, actually for me, it wasn't quite difficult, I'd say, because in Wipro, it is not easy to get a data engineering project. And I can't share my current package, but I'd say it is around 3.5 to 4 times of what I was getting. Amazing. Nice meeting you. Yeah. All the best. Thank you. From the So hi, can you please introduce yourself? Hi, my name is Ayush Shukla. Achha, abhi matlab kaun se year mein ho, kya kar rahe ho? So I'm first year, we have started at NST. Okay. So JE abhi thode time pehle diya tha. Apni JE ki rank wagera bata sakte ho? Around 7000 thi meri advance. Advance mein? Phir bhi matlab IIT mil raha tha koi? हाँ वो मद्रास में नेवल आर्किटेक्चर मिल रहा था बट उसमें क्या है फिर बाद में पता है कि पानी में रहना है तो लगा कि मतलब घर वालों ने भी कहा और सीएस में इंटरेस्ट था तो बहुत ट्राई किया गया बट फिर एनएसटी में इंटरेस्ट था तो स्विच कर गॉट इट सो अभी कैसा लग रहा है हाउ इज़ योर एक्सपीरियंस एट कॉलेज बहुत बढ़िया है सर क्योंकि ICPC वगैरह का बहुत मतलब हमेशा से ड्रीम था तो अब हम लोग रीजनल्स के लिए भी जा रहे हैं अरे नाइस हाँ वो दोनों अमृतपुरी और कानपुर में जाएंगे कोडिंग वगैरह करने का स्टार्ट करी थी कोडिंग सर वो ICSE बोर्ड था तो क्लास 9 से ही मतलब जावा वगैरह स्टार्ट है बाकी सब चल रहा था सही है तो पहले से थोड़ा बहुत आता था और उसके बाद यहाँ पे कॉलेज में आने के बाद कॉम्पिटेटिव वगैरह करना स्टार्ट किया काफ़ी सही यार ऑल द बेस्ट फॉर ICPC सो अभी तक का एक्सपीरियंस कैसा रहा मतलब जो तुम अभी तक कॉलेज में पढ़ रहे थे कॉलेज में कर रहे थे हाउ इज दिस रिलेटेड टू दैट या कुछ भी समझ आ रहा है यहाँ पे आगे हाँ पहली चीज़ तो मतलब किसी को भी देखो फिर ऐसे लिंक्डइन वैसे नेट पे अगर पहले ID कार्ड पे जा रहा है कि क्या ये माइक्रोसॉफ्ट के गूगल के ऐसे हैं फिर अरे पता चल रहा है कि हाँ यहाँ के वहाँ के सबका इतना सब बड़े बड़े मतलब सब लोग यहाँ पे आए हुए और बाकी AI का बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे वो गूगल क्लाउड का हो गया जैसे कस्टमाइज कर सकते हैं कपड़े का वैसे अपना सेटअप कर सकते हैं बाकी अरे वो डेल का या सबका बहुत अच्छा सा एग्जीबिशन था AI का मतलब हमें पता चल गया किस डायरेक्शन में अभी पता था क्योंकि तो अपना भी कोर्स वही है तो हम लोग मैंने डिस्कस किया वहाँ पे और रोबोटिक्स लैब भी हम लोग सेटअप कर रहे हैं तो उस बारे में भी मैंने अरे इन्फॉर्मेशन लिया वहाँ पे सही है तो मतलब मज़ा आ रहा है ना यहाँ पे चलो
अब लास्ट क्वेश्चन ये है, जो तुम कॉलेज में चीज़ें पढ़ रहे हो अभी जितना भी कुछ हुआ, अभी तो 2 महीने में ज़्यादा हुआ नहीं होगा, या फिर करिकुलम अगर अपना देखा हो, तो डू यू थिंक कि यहाँ पे जो चीज़ें तुमने देखी या सुनी वो तुम्हारे करिकुलम से कहीं ना कहीं मैच होती है या नहीं होती? पूरी अलाइंड है सर, वो सर लोग ने भी ऐसा ही कुछ बताया था, मतलब पूरी अलाइंड, और बाकी उस पर ही काम करेंगे, फिर आगे जाके यहाँ से अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगे सब लोगों के साथ, और जैसा सिद्धार्थ सर ने कहा था बिल्ड इन पब्लिक, तो यहाँ से ही सीखेंगे, पब्लिक से फिर बिल्ड करेंगे। चलो बढ़िया, ऑल द बेस्ट। हाय हर्ष, हाउ आर यू? ऑल गुड यार निशांत, बढ़िया इवेंट अटेंड कर रहे हैं, आप बताओ कैसा चल रहा है? ऑल गुड, बहुत सारे लोगों से मिल रहे हैं। मेजरली इवेंट्स में आने का मेन पर्पज़ यही होता है, आई वाज जस्ट टेलिंग देम ऑल्सो कि तुम मीनिंगफुल कन्वर्सेशंस करो, किसी की लाइफ में वैल्यू ऐड करो, थोड़ी उससे वैल्यू लो, दिस इज ऑल व्हाट एन इवेंट लुक्स लाइक। अब जैसे तेरे से तो ये वाला पूछूंगा नहीं, ये वाला आई एम आस्किंग यू कि प्लेसमेंट्स का भी क्या सीन चल रहा है, लाइक अभी तू काफ़ी कॉलेजेस वगैरह में भी गया होगा रिसेंटली, तो हाउ इज इट लुकिंग नाउ? आई थिंक लास्ट ईयर एंड लास्ट एक साल पहले 23-24 से इस साल थिंग्स आर बेटर, चाहे आप अच्छे टीयर वन कॉलेजेस की बात करो, टीयर टू कॉलेज की बात करो, दे हैव मोर कंपनीज हायरिंग इन मोर नंबर्स, सो थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखा है, इवन सर्विस बेस्ड कंपनीज इन्फोसिस TCS के भी अच्छे हायरिंग नंबर्स हैं। अभी TCS के 40,000 का भी नया और निकला फिर से करेंगे, और सारी सर्विस बेस्ड कंपनीज का कहीं ना कहीं कुछ नंबर टारगेट है, क्योंकि इसने पिछले 2 साल में नहीं करी, तो इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी, जो इस साल ग्रेजुएट हो रहे हैं तो यू हैव प्रोबेबली विल हैव अ बेटर चांस ऑफ गेटिंग हायर्ड। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट से बात भी करोगे, तो हायरिंग पैटर्न में कुछ चेंज दिख रहा है तेरे को अभी? यार मेजरली तो सिमिलर सा हायरिंग पैटर्न है, बट द नंबर ऑफ कंपनीज ऑर्गेनाइजिंग हैकाथॉन्स हैव इंक्रीज ओवर द पास्ट 2-3 ईयर्स। हम पहले कंपनीज ट्राई कर रही थी शायद 2 साल पहले कि हैकाथॉन से हायरिंग होती है कि नहीं, अभी हम सेकंड वर्जन, थर्ड वर्जन, फोर्थ वर्जन देख रहे हैं उसी हैकाथॉन का, तो मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं एंड अपॉर्चुनिटी सबको मिलती है। मोस्टली हैकाथॉन्स में एलिजिबिलिटी ऑल ओवर इंडिया होती है, तो कहीं से भी तुम आओ, चाहे तुम टीयर 2, टीयर 3 कॉलेज से हो, टीयर 4 रिमोट सिटी से हो, तो यू कैन कम एंड यू कैन पार्टिसिपेट, तो कहीं ना कहीं डोर ओपन हो जाता है सबके लिए, तो दैट्स अ गुड थिंग गोइंग फॉरवर्ड, एंड आई होप बहुत सारी कंपनीज करेंगी, मतलब इंडिया में जितने भी तुम बिग टेक के नाम सुनते हो ऑलमोस्ट एवरीवन इज डूइंग एन हैकाथॉन और समथिंग, एंड यू नीड टू फाइंड इट आउट। एंड हमने स्टार्टिंग में काफी लोगों से बात भी करी थी जो 14-15 हैकाथॉन जा चुके हैं, उनमें से बहुत सारे जीते भी हैं, एंड दे एक्चुअली हैव अ जॉब नाउ और थर्ड ईयर में हो। अगर उसमें नहीं भी लिखा होता ना कि हायरिंग अपॉर्चुनिटी, इंटेंट कहीं ना कहीं हायरिंग का ही होता है। एक इसमें एग्जांपल था भी, उसने ये बताया था कि जो जज आया हुआ था उसने उसको दे दिया था, मैं इंप्रेस करना है, यू हैव स्किल्स, गो एंड इंप्रेस द कंपनी, व्हाई वुड दे नॉट हायर यू, सो दे विल हायर यू, राइट? तो ऐसा नहीं देखना कि इससे मुझे कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा, यू विल गेट दैट एक्सपीरियंस, तुम्हारे अगर कुछ नहीं होगा तो तुम्हारे रिज्यूमे प्रोजेक्ट ही ऐड हो जाएगा ना, तो दैट्स अ वैल्यूएशन प्रोजेक्ट, एंड वो तुम पूछते हो कि प्रोजेक्ट आइडियाज दे दो, तो वो यूनिक प्रोजेक्ट आइडिया है जो किसी और के रिज्यूमे में नहीं होगा। यू हैव अ प्रोजेक्ट आइडिया, इफ नॉट अ प्रोजेक्ट आइडिया यू गेट एन अपॉर्चुनिटी टू बी एट अ कंपनी फॉर एन इंटर्न और फुल टाइम, अगर नहीं तो तुम्हें प्राइज में नहीं मिल रही अगर तुम जीत जाते हो, तो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन यू, एंड जितनी ज्यादा में पार्ट लोगे द बेटर आर योर चांसेस ऑफ विनिंग, एंड समझ आ जाता है कि कैसे पार्ट लेना। विन विन सिचुएशन है, मतलब अगर हारोगे तो भी प्रोजेक्ट मिल जाएगा, जीत गए तो नहीं होती थी जब हम देखते थे, SIH होता था, दैट वॉज मेजरली, बाकी बहुत रेयर कंपनीज की कुछ कुछ दिखती थी, बट नाउ यू हैव द अपॉर्चुनिटी, यू शुड ऑफ कैंपस या टीयर 2 टीयर 3 के लिए काफी ओवर, बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू सो मच ब्रो, थैंक यू, मिलते हैं फिर से। ओवरऑल इट वाज अ रियली गुड एक्सपीरियंस, काफी ज्यादा मजा आया, काफी सारे इंडस्ट्री प्रोफेशनल्स से मिला, द होल एक्सपीरियंस गोइंग टू द बूथ्स एंड मीटिंग डिफरेंट पीपल वाज रियली अमेजिंग, एंड यहाँ पे वर्किंग प्रोफेशनल्स तो थे ही, इसके साथ साथ कॉलेज स्टूडेंट्स को देख के आई वाज रियली शॉक्ड, एंड इसके साथ साथ ये देख के भी अच्छा लगा कि ये जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं इनको थोड़ी बहुत नॉलेज भी थी एंड ऐसे इवेंट्स में इंटरेस्ट भी ले रहे हैं, एंड साथ साथ स्टूडेंट्स से बात करके ये भी समझ आया कि जो इनका करिकुलम है वो काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड है एंड इंडस्ट्री में जो एक्चुअली चल रहा है, जो चीज़ें हो रही हैं उससे रिलेटेड भी है। एंड भाई ऑनेस्टली काफ़ी शॉकिंग था कि फर्स्ट ईयर के बच्चों को ICPC के बारे में पता है, हैकाथॉन्स के बारे में पता है, रीजनल्स में जा रहे हैं, these things are not so common in many colleges and it was good to know ki in sab ko industry ka exposure bhi mil raha hai through guest lecturers jo industry mein actually kaam kar rahe hain, for example Microsoft ke MD for startups and Vistara ke CEO aise professionals yahan pe aa rahe hain jo guest lectures wagera de rahe hain, sath sath kafi students ko one on one mentorship wagera bhi mil rahi hai, so it was really good and is sab ki wajah se kafi sare students ne first second year mein internships wagera bhi crack kari hain and GSOC wagera bhi kiya hai. So if you are really interested to check out Newton School of Technology, the link to their website is in the description, go check it out. And yeah, thank you so much for watching this video, मेरे को काफ़ी मज़ा आया पूरे इवेंट में एंड बच्चों से मिलकर, इंडस्ट्री प्रोफेशनल से मिलकर, एंड आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, चैनल को अब तक नहीं किया है तो मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए।